अस्सलाम वालेकुम। तुसा चैनल यूट्यूब सरेकिदा JDW जमालुद्दीन वाली सब्सक्राइब करे सो, वीडियो लाइक ते कमेंट करे सो। ठीक है, अज हवाले नाल वीडियो खंघ ते नज़ले वास्ते मैं सिरप दसना पाया। अच्छा सिरप है, इस्तेमाल ज़रूर करना है, लेकिन बंदे इस्तेमाल को नहीं करने के ये हल्की सिरप है। ये क्लोरोफिनेरामीन खंघ नज़ले ते बुखार वास्ते ते गले जी खराश थी उन वास्ते अच्छा सिरप है। ये सिरप पाउंड मिल से जो वड्डा। ठीक है, क्लोरोफिनेरामीन ये 100 तो 150 रुपये का मार्केट है। घर घिन रखो, हर बंदा बड़े छोटे को इस्तेमाल करो। इंशाल्लाह ताला नस्ल तो बेस्ट है, बड़ा अच्छा रिजल्ट है। इस्तेमाल ज़रूर करे सो। भाई को कॉमेंट ओके लिख सो। अल्लाह हाफिज़।